गुज़िश्ता 48 घंटे बेयकीनी में हक़ाइक़ सामने आने के इंतजार में गुजारे, क्योंकि ज़हन नहीं मान रहा था कि वाक़यातन पख्तूनख्वा में वहां की पुलिस की निगरानी में एक मुअज़्ज़ज़ शहरी की चादर और चार दीवारी पामाल की गई महज रिश्तेदारी की बुनियाद पर। क्या हम बिल्कुल ही रिवायात और तहजीब से बेबहरा हो गए हैं? क्या इंसानियत का इतना काल पड़ गया है हमारे माशरे में कि पूरी नफरी में सिर्फ एक शख्स की गैरत जागी? क्या अल्लाह के रोजी रसा होने पर इतना ईमान नहीं रहा हमारा कि हमने हर 2 टके के आदमी की खुदाई तस्लीम कर ली है? टीवी स्क्रीन्स पर बैठकर 9 मई चिल्लाने वालों ने मजिस्ट्रेट के फैसले में एफआईआर की तारीख पढ़ी? क्या पख्तूनख्वा पुलिस ने पढ़ा था कि जिस केस में वो छापा मारने निकले थे वो जुर्म क्या था? पेशावर पुलिस लाइन पर होने वाले हमले के बाद पुलिस से इजहार यकजहती और अमन मार्च की कॉल। आफरीन, सदा आफरीन। कहा था ना 9 मई का तो बहाना है। अमन मांगना जुर्म है मेरा, अपने लोगों की जिंदगियों का सवाल करना जुर्म है मेरा। Irony must have died a slow painful death. मुताल्ला पाकिस्तान में पढ़ा था कि सिखों और हिंदुओं ने मुसलमानों की औरतों पर हाथ डाला था। अगली नस्ल क्या पढ़ेगी हमारी? मंगोल मुखालिफों को तोड़ने के लिए और अपनी दहशत फैलाने के लिए माओ बहनों को निशाना बनाते थे। मुसलमानों की तारीख में शायद इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की पहली मिसाल रकम हो रही है। इंसाफ के दरवाजों पर जल्लाद बनकर बैठने वालों, लोगों की जिंदगी मौत, इज्जत जिल्लत के फैसले करने वालों, जमीन पर खुदाई के दावेदारों, कर लो फतह ये हज़मियत का किला भी, डाल लो हमारी चादरों पर हाथ के तुम्हारा इख्तियार है आज। जिस दिन हम तुम्हारे गिरेबानों पर हाथ डालेंगे वो अल्लाह का सजाया मैदान होगा, वो अल्लाह के इंसाफ का दिन होगा, वो अल्लाह के जिसका वादा है कि वो भूलता नहीं है। बना लो अपनी कमजरफी और बेगैरती के झूठे बनियाने भी। हमेशा रहने वाली जात का दावा है कि कायम सच ने रहना है, और सच ये है कि ये कौम तुम्हारे नकाब उलट चुकी है। सच ये है कि तुम्हारे पास कुछ नहीं बचा, न भर्म, न भरोसा, न गैरत, न हमियत। तुम हार चुके हो। अब ना हमारी पगड़ियां तुम्हारी उरियानी ढांप सकती हैं, ना हमारी बहू बेटियों की रिदाएं तुम्हारी इज्जत बहाल कर सकती हैं, और ना हमारे सर हासिल करके तुम्हारी ताकत को दबाव मिल सकता है। काश अपने बोझ और अना में तुम इतना ना गिरते।